आज मैं दुकान गई थी सामान लाने के लिए। जब मैं वापस आ रही थी तो रास्ते में बहुत सारे गड्ढे ही गड्ढे पड़े हुए थे लगातार बारिश होने की वजह से। फिर मुझे घर जाकर घास भी निकालनी थी। जब मैं घर आ गई तो घास निकालने के लिए चली गई थी। फिर मैंने घास निकाला और वहीं पे साइड में खेतों के आने जाने वाला एक रास्ता था जिसमें एक्स्ट्रा घास उग गई थी, उसको भी मैंने साफ किया। और वहीं पे एक पेड़ था जिसमें कुछ ऐसे फल लगे हुए थे और जब मैंने एक फल को अंदर से तोड़ा तो वो फल इस तरह से दिख रहा था। बाद में मैंने घास को बांधा और उसको लेकर गौशाला चली गई।